हेलो दोस्तों, आज फिर आए हूँ एक दूसरे वीडियो के साथ। ये पेटीएम मॉल से खरीदा हुआ एक ब्लूटूथ यूएसबी पोर्टेबल डिवाइस है। इसके थ्रू आप लोग ब्लूटूथ के माध्यम से आप म्यूज़िक चला सकते हो। ठीक है, चलिए देखते हैं कैसे होता है ये हमारा पोर्टेबल यूएसबी डिवाइस। देख सकते हो ये है हमारा देख सकते हो ब्लूटूथ म्यूजिक रिसीवर वायरलेस म्यूजिक पावर्ड बाय यूएसबी 3.5 ऑडियो पोर्ट। ठीक है, चलिए देखते हैं। ये है 3.5 जैक ब्लूटूथ डिवाइस, देख सकते हो। ठीक है, ओके दोस्तों, अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना।